और किसी की औकात नहीं गोलू डीजे को हराने की। माई का दूध पिया हो तो लड़ मुझे प्यार से गोलू डीजे लड़। इसलिए बारात में कोई भी बूढ़ा आदमी नहीं जाएगा। नहीं जाएगा वही जो दनादन गोली चला सके और मौका पड़ने पर साथ। अच्छा, तुमको सिखा दिया है। अच्छा, एक बार धोखा खा चुका हूँ, दोबारा नहीं खाऊंगा। पहचाना मुझे? गोरे गोरे टंगड़ी निनार नियंडोड़ी मारत मारा दिया न रो न छोड़ी। ये तो धोती खोल रहा है। तू समझा? नहीं, तू समझा नहीं। तो तुम समझ रहे हो। बस एक दिन मेरी कुर्सी पर बैठकर देखो कि कितने अंगारों पर बैठता हूं मैं, कितने कांटों का ताज है मेरे सर के ऊपर, तब पता चलेगा। क्या? ये क्या बक रहे हो मादरचोद? अरे बाप रे!